अक्सर लोग सूखी खांसी से बहुत परेशान रहते हैं। खांसते खांसते दम घुटने लगता है। कभी कभी तो रात भर खांसते रहना पड़ता है या नींद से जाग जाते हैं, खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं। गले में हमेशा कफ अटकता हुआ मालूम होता है, गला बैठ जाता है और हमेशा खांसने की टेंडेंसी रहती है, हमेशा खांसते रहते हैं। उसके बावजूद भी गला साफ नहीं होता है। इस परेशानी से बचने के लिए आज हम आपको 3 सरल उपाय बताने जा रहे हैं जो बहुत ही कारगर हैं। यदि आपने इनको ठीक से किया तो इसका फ़ायदा आपको निश्चित तौर पर मिलेगा। इस वीडियो को पूरा देखें। इस चैनल पर आप नए हैं तो अवश्य सब्सक्राइब करें ताकि स्वास्थ्य संबंधी सही जानकारियां आपको सही समय पर मिलती रहें और आप जीवन भर निरोग बने रहें। आइए जानते हैं वो 3 उपाय क्या हैं और कैसे करने चाहिए। तो सबसे पहला उपाय है कि आप ताज़ा अदरक का रस निकाल लें, 1 चम्मच शहद मिलावें और इसे चाटते हुए ग्रहण करें। और ऐसा आप दिन में 3 से 4 बार करें। सुबह, दोपहर, शाम और रात 4 बार करें और नहीं तो कम से कम 3 बार अवश्य करें। उसके बाद दूसरा उपाय है आलमंड, कागजी बादाम। 10 से 15 दाने ले लें, बढ़िया से साफ करके उसे फूलने दे दें और रात भर वो फूलता रहे। उसके बाद सुबह उसे भली भांति पीस करके, यदि संभव हो तो उसके छिलके हटा लें और भली भांति पीस लें। यदि ग्राइंडर मिक्सर हो तो आप उसमें पीस लें और वो बिल्कुल दूध जैसा बन जाएगा और उसे आप सुबह सुबह ग्रहण करें। ये बहुत अच्छा खांसी को दूर करने का उपाय है और कुछ दिनों तक इसका प्रयोग करेंगे, आपकी खांसी दूर हो जाएगी। तीसरा उपाय है कि रात में सोते समय भोजन के बाद आप नारियल के 2-3 टुकड़े अवश्य चबाएं, चबा चबा कर खाएं। और यदि चबा नहीं सकते हैं तो उसे क्रश करके, ग्राइंडर मिक्सर में क्रश करके और उसके दूध बना लें। उसमें ग्राइंडर मिक्सर में छोटे छोटे टुकड़े काट करके उसे पीसें और उसमें थोड़ा सा पानी मिला दें, चाहें तो उसमें गर्म पानी मिला दें और उसे छान करके और उसके दूध को पी लें रात में। इस प्रकार ये 3 उपाय आप रेगुलर करेंगे तो आप इस समस्या से, सूखी खांसी या गले में खराश हो या ब्रोंकाइटिस हो, तो यह निश्चित तौर पे दूर होगा। हाँ, एक चीज़ का ख्याल रखेंगे कि यदि आप पहले से किसी बीमारी से ग्रसित हों या लाइफ स्टाइल डिजीज जैसे डायबिटीज हो, ब्लड प्रेशर हो, हार्ट का प्रॉब्लम हो, किडनी का प्रॉब्लम हो, तो आप अपने चिकित्सक से सलाह जरूर लें इसको अपनाने से पहले। धन्यवाद।